पहले हालात अयोध्या मार दिया, दूसर का मिल्कीपुर मार के दिखा। अगर चला होता ना सब बराबर बुलडोजर तो सब बराबर रहता है, यहाँ अभी सांसद भी नहीं जाती। अब बुलडोजर के दम पर वोट लेंगे? नहीं नहीं, बुलडोजर बोले तो ऐसा आप ही बोले ना, हम बोल आप रहे ही बोले ना कि बराबर बुलडोजर है। चला होता। नहीं नहीं, हाँ? अभी बुलडोजर इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अभी किसी चीज को कोई आदमी आदेश दे दे, हाँ भैया इसको लेके जाना है, और सामने वाला आदमी नहीं जाए, और बाबा जी भाई वहां से आदेश दे सकते हैं और क्या दे सकते अभी आप बोले कि बाबा का बुलडोजर चला हैं। होता नहीं, तो बुलडोजर जीत को गए होते। हम बराबर है, बुलडोजर का नाम आया एक उदाहरण के तौर पे मेरे पे। वो तो बुलडोजर के नाम पर वोट लेंगे। हाँ? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। हाँ। वही